क्लास थर्ड स्टूडेंट्स, टुडे वी विल बी स्टडिंग द सेकेंड चैप्टर ऑफ योर साइंस बुक एंड द नेम ऑफ द चैप्टर इज प्लांट्स एंड इट्स पार्ट मीन्स पार्ट्स ऑफ प्लांट. सो हियर इज अ शॉर्ट स्टोरी, वी विल नाउ बी रीडिंग द स्टोरी. फादर, व्हाई डू प्लांट्स हैव लीव्स, फ्लावर्स एंड फ्रूट्स? दीज आर different parts of plant. Each part has a function to perform. तो यहाँ पर एक बच्चा अपने father से पूछता है कि father, plant के पास leaves, flowers और fruits क्यों होते हैं? Then father answer देता है कि plant के बहुत सारे part होते हैं जो एक particular function perform करते हैं. You know, Neil, plants also have roots. Where are the roots? I cannot see them. तो एक बच्चे की सिस्टर बोलती है, नील क्या तुम्हें पता है प्लांट के पास रूट्स भी होती हैं? तो नील बोलता है, पर कहाँ, मुझे तो नहीं दिख रही. देन फादर टेल टू देयर चिल्ड्रन, रूट ग्रो बिलो द ग्राउंड, यू विल लर्न अबाउट द पार्ट्स ऑफ प्लांट इन योर साइंस क्लास. फादर बोलते हैं कि रूट प्लांट के नीचे सॉइल में होती है, ग्राउंड के अंदर. तो लेट्स सी व्हाट आर द पार्ट्स ऑफ प्लांट. See, there are different parts of plant around us. You can see many plant around you, right? Some are big and some are small. काफ़ी सारे plants बड़े भी होते हैं and then छोटे भी होते हैं. And बहुत सारे plants की leaf बड़ी भी होती हैं as well as they also have small leaves. So if we take an example of papaya and banana, they both are very different from each other, right? But they also perform some basic functions and they are same basic functions. Okay, so plant kitne bhi alag dikhne mein kyun na ho, par kuch na kuch same function perform karte hain. So you all must have observed in your garden that a plant, when it grows, some part of the plant grows above the soil and another part of plant grows below the soil. So the part of plant that you can see above the ground is called the shoot, and the part of the plant that grows below the ground, that is called the root. So this is a plant. See, इसमें half plant soil के ऊपर है and then the half of the plant is below the soil, right? तो जो soil के नीचे होता है वो part of the plant को हम बोलते हैं root. So these are the roots of plant. And jo part of the plant soil ke upar hota hai, that is called the shoot. Now we will be studying that what all things come in the part of shoot. So flowers, these are the flowers and the bud. Bud kya hota hai? Jisse flower ugta hai. To flower bada hone se pehle chote form mein bud mein rehta hai. Then these are the fruits. They are not ripe fruits, but ये कुछ दिनों बाद ripe हो जाएंगे. Then this long thing is called the stem. And these small are called the branches. They are woody things. They are called branches. And these green thing, we all know these are called the leaves, right? So now the next topic of the chapter are the roots. The roots generally grow below the soil. I have already shown you in the part of the plant that roots are the part of the plant that grows below the soil, jo soil ke niche grow hoti hai. Roots are generally two type of roots. We have two type of roots. First is the tap root and second is the fibrous roots. So what are tap roots? Some plants have the one main root growing from the end of the stem into the soil. मतलब कुछ plant के पास एक root होती है जो एक stem से निकलती है और एक single root होती है and then उसी single root में से काफ़ी सारी छोटी छोटी very tiny parts of roots निकलते हैं. So this form of root is called the tap root. यहाँ पे एक इमेज दी है, यू कैन सी दिस इज द स्टेम ऑफ द प्लांट और यहाँ से एक
unique C single, the main root is growing from the stem. और इस stem से बहुत सारी छोटी छोटी roots निकल रही है. So this type of root is called a tap root. Okay? And the example of tap root are bean, mustard, kidney beans and etc. Now the second part of the root is the fibrous roots. So plants such as grasses and onion have numerous tiny roots growing from the base of the stem. Such roots are called fibrous roots. So here's the image of fibrous roots. आप देख रहे होंगे यहाँ पे ये स्टेम है दैट ग्रोज अबव द सॉयल बट इसी स्टेम से न्यूमरस दैट मीन्स मेनी टाइप ऑफ स्टेम बहुत सारी छोटी छोटी स्टेम्स निकल रही है सिर्फ एक ही स्टेम से बहुत सारी रूट्स निकल रही है सो दीज दिस टाइप ऑफ रूट इज कॉल्ड द फाइबरस रूट्स और ये रूट हमें कहाँ कहाँ मिलती है इन द ग्रासेस जो आपके गार्डन में लॉन्स में ग्रास लगी होती है उसमें ऐसी ही टाइप की रूट्स होती है एंड द अनियन आपने कभी अनियन को देखा है व्हेन इट ग्रोज इनसाइड द सॉयल उसमें सेम ऐसी ही रूट होती है सो हेयर्स अ एक्टिविटी फॉर यू तो ये एक्टिविटी में आपको क्या करना है यू नीड टू टेक अ ग्लास एंड वाटर इन इट यू जस्ट वॉन्ट अ अनियन टू कंडक्ट दिस एक्टिविटी तो अब आपको ये एक्टिविटी करनी कैसे है आपको ग्लास के अंदर पानी लेना है देन यू हैव टू पुट योर अनियन इन इट और कुछ दिनों बाद यू विल सी दैट द अनियन द एंड ऑफ द अनियन दैट इज सोक्ड इनसाइड द वाटर जो पानी के अंदर है वो वहाँ से उस अनियन में बहुत सारी रूट्स निकलनी स्टार्ट हो जाएगी सो दिस इज एक्टिविटी जो आप लोग घर पर कर सकते हैं नाउ The next part of the chapter are the functions of root. Abhi humne padha types of root and what are roots. Roots are the part of plant that grow inside the soil. And type of root, two type of root, the tap root and the fibrous roots. To ab function of root hum log padhenge. The first function of root is roots help to fix the plant firmly to the soil. इसका मतलब जो रूट्स होती है वो प्लांट को सॉयल से जॉइन करती है मतलब हमें जो हम जो वाटर देते हैं प्लांट को तो वो वाटर प्लांट कहाँ से एब्जॉर्ब करता है वो सॉयल से एब्जॉर्ब करता है तो जब तक प्लांट सॉयल में नहीं होगा तो वो प्लांट भी नहीं वाटर भी नहीं ले पाएगा दैट इज़ वाई द रूट्स ऑफ द प्लांट इज जॉइन टू द सॉयल Now the second function of root is roots absorb water and minerals from the soil. अभी मैंने आपको बताया कि roots are joined firmly to the soil. तो अब जब root soil के अंदर है तो वहीं से root water और बहुत सारे minerals को absorb भी करती है. The third function of root is roots of some plants are eaten as food. बहुत सारी ऐसी भी roots होती है जिसे हम लोग खाते हैं फॉर एग्जाम्पल रैडिश कैरेट बीट रूट दीज आर सम एडिबल रूट्स रैडिश मतलब हम लोग जो बोलते हैं मूली एंड द कैरेट वी हैव दिस कैरेट आप लोग खाते हैं ना रोज कैरेट एंड द बीट रूट दीज आर सम ऑफ द रूट्स दैट वी कैन ईट एज फूड नाउ वी विल चेक व्हाट वी हैव लर्न टिल नाउ See the first part is bean plant have fibrous roots. True or false? False. Because beans में तो tap roots होती है जो एक ही stem से निकलती है. The second is carrots are edible roots. क्या carrot को हम खा सकते हैं? Yes. Carrot is the part of the plant that is edible जो जिसे हम खा सकते हैं. Now the next part of the chapter is the stem. Stem is the part of the plant that grows above the soil. Jo soil ke upar grow hota hai, that part of the plant is called the stem. So now we will be studying the types of stem. Kitne type ki stem hoti hai? See, big trees have thick and hard stem called trunk. Aap logon ne bahut bade bade trees dekhe honge.
उसमें बहुत बड़ी और मोटी जो हार्ड भी होती है वो स्टेम होती है। तो जो हार्ड और थिक स्टेम होती है ट्रीज में, उसे हम लोग ट्रंक बोलते हैं। देन शर्ब्स हैव मेनी हार्ड एंड वुडी स्टेम। तो जो शर्ब्स होते हैं दे हैव वेरी हार्ड एंड वुडी, मतलब बहुत ज़्यादा लकड़ी वाली वुडी स्टेम होती है शर्ब्स के पास। एंड हर्ब्स हैव ग्रीन एंड सॉफ्ट स्टेम। जो हर्ब्स होते हैं उनके पास ग्रीन और बहुत ही सॉफ्ट स्टेम होती है। देन द क्रीपर्स एंड क्लाइंबर्स, दे हैव थिन एंड वीक स्टेम। वी नो क्रीपर्स और क्लाइंबर्स को सपोर्ट चाहिए होता है, क्लाइंबर्स को सपोर्ट चाहिए होता है टू क्लाइंब। सो दे हैव थिन एंड वीक स्टेम, उनकी स्टेम बहुत ही पतली होती है और बहुत ही वीक भी होती है। एंड क्रीपर्स क्रीप ऑन द ग्राउंड, वी नो क्रीपर्स ऐसे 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 ग्राउंड पे क्रीप करते हैं। सो दे ऑल्सो नीड सपोर्ट, उन्हें सपोर्ट की ज़रूरत होती है। जस्ट लाइक वाटरमेलन, वाटरमेलन इज अ क्रीपर एंड दिस इज अ क्लाइंबर। द बिटर गार्ड इज अ क्लाइंबर, उसे सपोर्ट की ज़रूरत होती है। दिस इज अ शर्ब एंड दीज मेंट लीव्स आर द हर्ब्स। एंड सी दिस इज अ ट्रंक ऑफ अ ट्री दैट इज वेरी हार्ड एंड वेरी थिक। नाउ वी विल मूव ऑन टू द नेक्स्ट पार्ट ऑफ द चैप्टर दैट इज फंक्शंस ऑफ स्टेम। अब हमने पढ़ा स्टेम क्या होती है एंड देन वी हैव रेड कि स्टेम के टाइप्स कितने होते हैं। नाउ वी विल बी रीडिंग कि वॉट आर द फंक्शंस ऑफ स्टेम। सो द फर्स्ट फंक्शन ऑफ स्टेम इज द स्टेम बेयर्स ब्रांचेस लीव्स फ्लावर्स बर्ड्स एंड फ्रूट्स। स्टेम में क्या क्या इंक्लूडेड होते हैं, द ब्रांचेस द स्लीव्स द फ्लावर्स द बर्ड्स एंड द फ्रूट्स। तो हमने जो पहले इमेज देखी थी प्लांट की, हमने उसमें देखा था कि शूट में क्या क्या इंक्लूड है, ये आपकी शूट का पार्ट है एंड दिस इज योर स्टेम, लंबी सी वुडी चीज जा रही है, दिस इज योर स्टेम एंड दिस इज अ फ्लावर। तो स्टेम क्या होल्ड करती है, फ्लावर को होल्ड करती है, बर्ड को होल्ड करती है, फ्रूट्स को एंड द लीव्स ऑल्सो। सो द फर्स्ट फंक्शन ऑफ स्टेम इज दे होल्ड लीव्स फ्लावर्स बर्ड्स एंड फ्रूट्स। द सेकेंड फंक्शन ऑफ स्टेम इज द स्टेम कैरीज वाटर एंड मिनरल एब्जॉर्ब बाय द रूट्स टू डिफरेंट पार्ट ऑफ प्लांट्स। अभी हमने फंक्शंस ऑफ रूट में क्या पढ़ा था कि रूट्स एब्जॉर्ब वाटर एंड मिनरल्स फ्रॉम द सॉयल। अब जब रूट ने वाटर एंड मिनरल एब्जॉर्ब कर लिए हैं, सो द वाटर एंड मिनरल नीड टू गो टू ईच एंड एवरी पार्ट ऑफ द प्लांट। तो हर पार्ट ऑफ प्लांट में जाने के लिए वाटर एंड मिनरल्स को कौन ले जाता है, स्टेम। स्टेम कैरीज वाटर एंड मिनरल that are absorbed by the roots to different part of plant. Now the third function of stem is stem carries food prepared by the leaves to different parts of plant. अब हम सबको पता है that leaf prepares food by the process of photosynthesis. तो जब leaf के पास food prepare हो जाता है तो leaf को सारे part of the plant में वो food पहुँचाना होता है। तो ये काम कौन करता है, स्टेम। स्टेम कैरीज ऑल द फूड प्रिपेयर्ड बाय द लीव्स टू ईच एंड एवरी पार्ट ऑफ द प्लांट। ओके, नाउ द लास्ट फंक्शन ऑफ स्टेम इज स्टेम ऑफ सर्टेन प्लांट्स आर एडिबल, फॉर एग्जाम्पल पोटैटो अनियन शुगर केन, ये सब स्टेम हैं। तो ये सारी स्टेम हम लोग खा सकते हैं। तो जो अनियन होता है, आप सब लोग अनियन खाते हैं एंड पोटैटो जो हर वेजिटेबल में डलता है और शुगर केन भी, ये सब हम स्टेम होती है जो कि हम लोग खा सकते हैं। नाउ वी विल चेक अब तक हमने क्या पढ़ा। फर्स्ट इज हर्ब्स हैव डैश एंड डैश स्टेम। हर्ब्स के पास कैसी स्टेम होती है, ग्रीन एंड सॉफ्ट, जो ग्रीन होती है एंड द स्टेम ऑफ हर्ब्स आर वेरी सॉफ्ट। डैश इज अ स्टेम दैट वी ईट। ऐसी कौन सी स्टेम है जो हम लोग खाते हैं, मैं तो पोटैटो खाती हूँ, आपको जो भी लिखना होगा आप लिख सकते हैं, लाइक अनियन शुगर केन। ओके,